3, 2, 1, let's go. वो तो लॉगिंग पे लिए फर्स्ट टाइम हम लोग यानी मेरा और दो फ्रेंड्स हैं, उन्होंने चालू किया था, इतना सक्सेस नहीं हो पा रहा था। तो वो प्रॉपर गैजेट्स दे आर यूजिंग नॉट सुटेबल फॉर मोटो लॉगिंग। ये केस में भी देखते क्या है, तो गाड़ी का व्यू मिलना चाहिए। आधा रोड का सेटअप किया है बराबर, मुझे एश्योरेंस है कि हो जाएगा। ट्रायल तो लेना ही पड़ेगा 1, 2 बार 3 बार। थोड़ा अच्छा रास्ता है ऑफ रोडिंग। ये देखो भाई, फोर व्हीलर पे ऑफ रोड भी कर रहे तो भाई बहुत बड़ा डीसी भी है भाई, 360 डिग्री घूमता है संभाल के। का काम हो रहा है, ट्रैफिक बना रहा है। लोकेशन तो सेव किया हुआ, लोकेशन तो दिखाई रहा है। पूरा कच्चा रास्ता रहेगा, उसके बाद मोर्चा ब्रिज आएगा जो हमने लोकेशन डाला हुआ ब्रिज भी अपनी पूरी तैयार किया है। तो हम के ऊपर से तो मजा मिले भाई। रोड पे क्रूज करना कभी इतना बड़ा काम नहीं है। कैसे करने से एकदम नीचे से चढ़ा रहा है। सबसे बड़ा बड़े बड़े एरिया चालू है। रिसोर्ट्स, बहुत सारे रिसोर्ट्स होम स्टे से लेके रहने का अच्छा खासा सुविधा मिल जाएगी। डिफाइंड टूरिस्ट प्लेस है, बहुत सारे लोग आते हैं। जैसे गवर्नमेंट घूमने के लिए जाते हैं, गवर्नमेंट से यहाँ
राजधानी एरिया में जरूर आ जाते हैं। बिरसा मुंडा का पोर्ट्रेट लगा है। यहाँ के आदिवासी लोगों की जो देवत है सबसे निकलता ब्रिज जो पहले यहाँ से जाने के लिए बोटिंग की सुविधा है। शिकारा बोलते हैं इसे। थोड़ा गाड़ी खड़ा करके ये शिकारा है। यहाँ से बोटिंग करके आप एक साइड से दूसरी तरफ, फैमिली के लिए सबसे बेस्ट है। शिकारा में देखो वुडन बोट, वुडन का स्ट्रक्चर है, ऊपर डेकोरेट किया हुआ है, आप देख पा रहे हैं। इधर हैंड से ऑपरेट करना पड़ रहा है उसको। फैमिली के लिए बेस्ट डेस्टिनेशन स्टॉप है। पहले जब ये ब्रिज बन रहा था तभी एक तरफ जाने के लिए आपको पूरा घूम के जाना पड़ता था। ये अच्छा खासा ब्रिज बन गए। चलो हम दूसरी छोर की ओर जाते हैं। ये उसका एरिया पूरा और ये रही अपनी सुजुकी 250 SX। घुटने का एरिया तो देख लिया। अभी हम रोड को थोड़ा क्रॉस करने के बाद ये रहा है। एकदम स्ट्रेट ब्रिज है। आपकी जब टोकरी चालू होती है रोड पे स्ट्रीट लाइट तो देखिए लाइट बहुत बड़ा एरिया है। डैम पानी को हैंड ऑफ किया है। अच्छा खासा पानी दिखता है। अभी मार्च महीना चालू हो जाएगा। मार्च अप्रैल के बाद थोड़ा गर्मी ज़्यादा बेस्ट एरिया जब आपको घूमना है। अक्टूबर से मार्च तक एकदम शेड्यूल एरिया रखते हैं। लास्ट एक साल से ये रोड का जो काम बन रहा था वो पूरा हो गया है। आप देख सकते हैं उसमें
लेंथ एंड लाइन एकदम क्लियर कट. अదే एक्सीलेटर घुमाते रहो बस.